और गाय भी, सभी गाय दिन भर चरने के बाद यहाँ पर चरवाहे अपने गायों और बकरियों को लेकर पानी पिलाने के लिए ला रहे हैं और सभी गायें अपने पानी पीने के नंबर का इंतज़ार कर रही है। आप यजवंत्र चहल की तरह लेट रहे। पानी इतना चिल्ड हो रहा है ना।